आइए जानते हैं दुनिया के 3 सबसे खतरनाक पक्षियों के बारे में। फैक्ट्स नंबर 1। कसोवेरी पक्षी की गिनती विश्व के सबसे खतरनाक पक्षियों में की जाती है। ये पक्षी ऑस्ट्रेलिया और न्यू गुयाना के क्षेत्रों में पाया जाता है। इस पक्षी के हमले काफी खतरनाक होते हैं, जिनमें अब तक कई लोगों की जान जा चुकी है। फैक्ट्स नंबर 2। अफ्रीकी शुतुरमुर्ग की गिनती विश्व के सबसे बड़े पक्षी में होती है। देखने में ये काफी खूबसूरत होते हैं, पर इन्हें खूबसूरत समझने की भूल मत करना। ये काफी खतरनाक पक्षी होते हैं। इनकी टांगे काफी मजबूत होती हैं और उसी से ये हमला करते हैं। फैक्ट्स नंबर 3। फाल्कन पक्षी। इस पक्षी का नाम दुनिया के सबसे खतरनाक पक्षियों में गिना जाता है। ये इंसानों को आराम से घायल कर सकते हैं। अगर कोई इंसान इनके या इनके शिकार के बीच में आ जाए तो ये बिना कुछ सोचे उन पर हमला करके उनको गंभीर रूप से घायल कर देते हैं।